नमस्कार दोस्तों, मैं आपका श्याम बाबू तिवारी अपने चैनल उमानंदन भक्ति सागर में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पुरानी खांसी, कैसी भी खांसी हो, कितनी भी पुरानी हो, कितने वर्ष पुरानी हो, उसके इलाज के विषय में देसी उपचार बताने वाला हूं, जो बहुत ही सरल है और बहुत ही सस्ता है और बहुत ही सुंदर है। अगर आप इसका उपयोग करते हैं तो आपकी खांसी, यहाँ तक कि दमा, यहाँ तक कि हो सकता है टीबी भी ठीक हो जाए। कुछ लोगों ने किया है, चमत्कार हुआ है, फायदा हुआ है, बहुत फायदा हुआ है। हमारे बताने के अनुसार बहुत लोगों ने इसका सेवन किया है, बहुत लोग लाभ लिए हैं। इसलिए मैं अभी तक तो मौखिक बताया करता था लोगों को, लेकिन अब जब से ये जो मोबाइल और नेटवर्किंग आ गया है, तब से इसके माध्यम से, जैसे जहाँ 5 लोगों को बता पाते थे दिन में, अब कम से कम 50 लोग देख रहे हैं। तो आपको अगर खांसी है और खांसी आपकी जा नहीं रही है, आपने कितनी दवाई कर ली, कितनी जो है उसका उपचार करवा लिया, इलाज करवा लिया, उसके बावजूद भी आपकी खांसी नहीं ठीक हो रही है, तो थोड़ा सा आप एक बार हमारे जो है बताए हुए देसी दवाओं का उपयोग करें। हो सकता है कि आपको फ़ायदा मिल जाए, और फ़ायदा मिल जाएगा, 100% हमारा विश्वास है। और कई लोग उसमें ठीक हुए, हमने आपको बताया है। तो ये दवाएं आपको करनी है। अगर आपको खांसी आती है तो खांसी के समय में सुबह शाम की दवाई होती है, दोपहर में भी आप ले सकते हैं। मित्रों, एक जो है मार्केट में पंसारियों के यहाँ आप जाएंगे तो वहाँ पूछेंगे, एक सतोपला नाम की जड़ी आती है। क्या नाम है उसका? सतोपला। ऐसी छोटी छोटी गांठें टाइप में होती है, लकड़ी जैसी, तो उसको आप ले आइए, उसको घर में पीस लीजिए सतोपला, और उसी में थोड़ा सा मुलहठी का चूरा पीस कर उसको चूर्ण बना लीजिए। और इन दोनों चीज़ों को, और थोड़ी सी उसी में काली मिर्च डाल दीजिए, और काली मिर्च, उसके बाद इसमें आप शहद, देसी शहद मिल जाए तो बहुत अच्छी चीज़ है। देसी शहद भी ईश्वर का वरदान है हमारे लिए, बनाता कोई और है, खाता कोई और नहीं मिल रहा है तो फिर मार्केट से ले लीजिए शहद। उसको जो है तीनों चीज़ों को मिला के उसमें थोड़ा थोड़ा आप चाटें, उसके चाटने से आपको बहुत आराम मिलेगा। ये खांसी का रामबाण इलाज है। सतोपला, मुलैठी, काली मिर्च, तीनों चीज़ मिला के पीस के 1 चम्मच कर लीजिए, और 1 चम्मच उसमें शहद डालिए, और सुबह शाम उसको जो है चाटिए जीभ से। थोड़ा थोड़ा चाटेंगे और धीरे धीरे गले के अंदर से जाएगा, तो आपको खांसी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। और अगर आपका गला पड़ा है तो वो भी आपका ठीक हो जाएगा, गले में खराश है वो भी ठीक हो जाएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये बहुत सर्दिया दवा है। दूसरी दवा है मित्रों, काली मिर्च, सौंठ और हल्दी। ये 3 चीज़ें आप शहद में मिलाकर इसको भी चाट सकते हैं। इससे भी आपको जो है खांसी में बहुत फ़ायदा मिलेगा, दमा में फ़ायदा मिलेगा। सौंठ तो आप जानते हैं, बहुत ही अच्छी चीज़ है, बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। तीसरी दवा है दोस्तों, अदरक का रस। अदरक आप देखते हैं सब्जियों में डालते हैं, तो एक कहावत आप जानते होंगे, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। तो अदरक का जो औषधीय गुण है उसमें ध्यान दीजिए। अदरक हम क्यों खाते हैं? क्योंकि हमारा खून साफ रहे हमेशा, ये खून को फिल्टर करता है। अदरक बहुत अच्छी चीज़ है। तो अदरक जो है खांसी में भी बहुत फ़ायदेमंद है। हमारे कफ को, वात को, पित्त को, तीनों रोगों को ये सुलभ बना के रखता है। तो अदरक का रस आप जो है 1 चम्मच ले लीजिए, और उसमें शहद में मिलाकर आप उसको ले सकते हैं। अगर अदरक का रस जैसे आप नहीं खा सकते हैं, तो अदरक का छोटा टुकड़ा उसको आप मुंह में रख के हमेशा चूसते रहिए, हमेशा चूसते रहिए। 2-3 दिन में आपकी खांसी छूट हो जाएगी, पता भी नहीं चलेगा खांसी कहाँ गई। और एक दवाई मित्रों आपको बताता हूँ, सौंठ है, काली मिर्च है, और अजवाइन है, हल्दी है, मेथी है, मुलहठी है, तथा गुड़। एक बार फिर सुन लीजिए, सौंठ, काली मिर्च, अजवाइन, हल्दी, मेथी, मुलहठी तथा गुड़। इसमें आप थोड़ी मात्रा में अलसी भी मिला सकते हैं, बहुत कम मात्रा में भूंज कर अलसी जो है इसमें मिला सकते हैं। इसका आप लड्डू बना लीजिए, छोटा छोटा लड्डू, और सुबह शाम इसको खाकर आप गुनगुना पानी पीजिए। देखिए आपकी खांसी कैसे ठीक होती है। सभी दवाइयों को आप हो सके तो नोट कर लीजिए, और नोट करने के बाद इन सब दवाइयों का आप सेवन कीजिए। देखिए आपको कितना फ़ायदा मिलता है, कितना आराम मिलता है। और अगर आपको फ़ायदा मिलता है, आपको आराम होता है रोग में, तो आपसे प्रार्थना है कि आप जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अपने मित्रों से भी उनको भी प्रेरित कीजिए कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। क्योंकि हम जो भी बातें बताते हैं चैनल में, कोई इधर उधर की बातें नहीं, सब आपके काम की बात, या तो धर्म से जुड़ी बातें होती हैं, या तो रोग से जुड़ी बातें होंगी,
या तो कीर्तन से जुड़ी बातें होंगी, कीर्तन करिए, या प्रवचन टाइप की चीज़ें होंगी। इसी तरह की अच्छी अच्छी या तो ज्ञान की बातें होंगी। गलत चीज़ों का आपको सीख कभी नहीं दिया जाएगा इस चैनल पे, हमेशा अच्छी बातें बताई जाएंगी। तो इसलिए आप जो है हमारी वीडियो को अंत तक देखा करें और पूरा देखा करें।